हे गाइस व्हाट्सअप साहिल हियर फ्रॉम साहिल टॉक्स। एंड आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आई एम एट द प्लेस, गणपति विसर्जन के प्लेस पर हूँ मैं। एंड आपको बहुत ही अच्छे से क्लिपिंग दिखने वाला है। एंड बी सेफ गाइस, इट्स मुंबई में फ्लड हो चुका है, मेरे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी भर चुका है। बी सेफ फॉर दैट एंड हैप्पी गणेश उत्सव। चलिए मुंबई। इट्स वेरी फन एंड इट्स स्टिल रेनिंग हेयर। सो थोड़ा सा आपको टायर्ड दिख रहा होगा, बाल वैसे ख़राब ही होंगे। क्या कर सकते हैं, आपको जल्दी से एक यहाँ का स्नीक पिक दे देता हूँ। एंड मेरे ख्याल से फिर आपको कुछ दिखाने के लिए ज़्यादा रहेगा नहीं। एंड दैट्स द पूल, आर्टिफिशियल पूल, यहाँ पर सब विसर्जन हो रहे हैं। सो दैट्स हाउ वी डू इन इंडिया। मोस्टली 99% मेरे इंडियंस ही है सब्सक्राइबर्स, 98% है इंडियन सब्सक्राइबर एंड बाकी 2% फॉरेन सब्सक्राइबर्स हैं। तो जिनको नहीं पता ये ट्रेडिशन क्या है, मोस्टली जो नेबर कंट्रीज़ ऑफ इंडिया, उनके लिए यहाँ पर गणेश चतुर्थी था। चलिए आपको एक छोटा सा स्नीक पिक देते हैं।